एक ऊंचे पहाड़ के तल पर एक छोटा इंजन एक भारी मालगाड़ी का सामना करता है, जिसका उपहास बड़े इंजनों द्वारा किया जाता है। बड़े इंजन उपहास पूर्वक घोषणा करते हैं, तुम बहुत छोटे हो, यह काम तुम्हारे लिए नहीं है। उपहास के बावजूद छोटा इंजन संकल्प से भरा हुआ भारी मालगाड़ी को ऊपर की ओर खींचना शुरू कर देता है। छोटी इंजन खड़ी पहाड़ी के खिलाफ लड़ता है। भाप निकलती है क्योंकि वह चढ़ने के लिए संघर्ष करता है। मुझे लगता है कि मैं कर सकता हूं, वर्नन फुसफुसाता है। इंजन के संकल्प को बढ़ावा देता है। सभी बाधाओं के बावजूद मालगाड़ी ऊपर की ओर बढ़ती है। उसकी आत्मा अटूट है। छोटी इंजन बहादुरी से पहाड़ की चोटी पर चढ़ती है। इसका दृढ़ संकल्प ऊंची चोटियों के विपरीत है। बड़ी इंजन आश्चर्य से देखते हैं, क्योंकि छोटी इंजन सफल होती है। तुमने यह कैसे किया? वे पूछते हैं। छोटी इंजन घोषणा करता है, अपने आप पर विश्वास करो और कभी हार मत मानो।